हेलो भाई लोग, कैसे हो? आज के एक और वीडियो लेके चलिए बात करें तो वीडियो के ऊपर जो हमारा फर्स्ट पपी ये है वाइट जर्मन शेपर्ड के मेल एंड फीमेल्स पपी। ठीक है। और पपीज की क्वालिटी आप लोग वीडियो में साफ साफ देख सकते हो। लोकेशन दिल्ली से और आपको डिलीवरी अवेलेबल है। ठीक है, डिलीवरी आप लोग कहीं भी करवा सकते हो। मेल का प्राइस उन्होंने डिमांड किया 70,000, फीमेल का 65,000 बोले तो मेल का 70,000, फीमेल का 65,000। ठीक है। और ओनर कॉन्टेक्ट नंबर आपको स्क्रीन पे मिल रहा है, आप लोग नोट कर सकते हो। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।